मैं दिल्ली से हूँ, दिल्ली से? पर मैं मोस्ट ऑफ द टाइम रहता ऋषिकेश में ही हूँ। अच्छा, बाकी टाइम किस मोस्ट ऑफ द टाइम ऋषिकेश में ही होता हूँ। अच्छा, तो मैं यहाँ बैठा हूँ और बेसिकली मैं तो अपनी प्रैक्टिस कर रहा हूँ, पर और सबके लिए फ्री साउंड थेरेपी है ये। कोई भी बाकी जो भी यहाँ से अमाउंट कलेक्ट होता है, तो यहाँ जितने भी बाबा वगैरह हैं और एक दो लोग हैं, जो एक दीदी है जो अपने पैरों से पेंटिंग करती हैं, एक अंकल है उनकी आँख नहीं है, पर वो बहुत प्यारी फ्लूट बजाते हैं।